नमस्कार, Q&A स्टडी चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो ये एग्ज़ाम है JOA टाइपिंग टेस्ट 20 जुलाई का, जो थर्ड शिफ्ट में हुआ है टाइपिंग टेस्ट का। तो देख लो। तो मैंने यहाँ पर कुछ शब्द हाईलाइट किए हैं, तो आप देख सकते हो किस तरह से आ रहा है क्वेश्चन पेपर। तो मेक श्योर इससे पहले इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आप इसका PDF पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर ज्वाइन करें।